यह है कालमेघ के बीज जो हर प्रकार की बुखार को दूर कर देता है। कालमेघ यानी शिरायता, जिसका स्वाद कड़वा होता है, लेकिन इसके हर अंग का उपयोग यानी पत्ती, तना, जड़, पंचांग को कूट पीस कर बुखार में, डायबिटीज़ में और पीलिया आदि रोगों में लिया जाता है। यह वास्तव में बहुत ही गुणकारी औषधि है, जिसे गमले में लगाकर भी प्रयोग किया जा सकता है और हर घर में यह रहना अत्यंत आवश्यक है।